तो दोस्तों देख लीजिए, आप कोई भी बाइक चलाते हैं तो उसमें कट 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 की आवाज़ आती है। तो इसमें कोई घबराने की बात नहीं है और चेन आपका टाइट भी रहता है, फिर भी चलाने पर कट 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 की आवाज़ आता है। तो दोस्तों चेन का एक पार्ट छोटा सा ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, एक चेन लॉक आता है, इसमें नया चेन लॉक डाल दीजिए, ये कट कट आवाज़ आने बंद हो जाएगा। और ऐसे टेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें।